दोस्तों नमस्कार, मैं हूं उमेश कुमार और आप देख रहे हैं मेडिसिन इन्फॉर्मेशन फ्री एडवाइस। तो दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं कुछ एंटीबायोटिक के बारे में। वो है आज मैं एक वीडियो में 4 एंटीबायोटिक इतने सारे दवा का मैं विशेषता बताऊंगा कि यह कौन सी मेडिसिन किस काम के लिए उपलब्ध है और कब लेने की ज़रूरत है। तो दोस्तों चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन का घंटी ज़रूर दबाएं। और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं एक एक मेडिसिन का मैं रिव्यू फिर बताऊंगा। तो दोस्तों आज मैं कुछ 4 टैबलेट के बारे में बताता हूं। तो पहले मैं लेकर आता हूं, ये है मेप्टल एस्पास। मेप्टल एस्पास टैबलेट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेप्टल एस्पास स्क्रीन पे। मेप्टल एस्पास जो है जिसका 2 कॉम्बिनेशन मिला हुआ है, जो है पहला है डाइसाइक्लोमिन और दूसरा है मैफनिक एसिड। ये 2 कॉम्बिनेशन से जिसन जो मिला हुआ है। इसकी मनुकोल की बात करूं तो यह दवा जो है पेट की दर्द के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो आंत और पेट में संक्रमण के कारण से हमें दर्द की समस्या बनी रहती है, वैसे में आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों साथ ही मैं बताना चाहता हूं कि पेट में ऐंठन और मचोड़न जैसी समस्या भी होती है, या फिर महिलाओं के लिए पीरियड्स के दौरान पेट दर्द और पेट के ऊपरी हिस्से में मांसपेशियों का दर्द होता है, तो आप इसे मेप्टल एस्पास यूज करने की सलाह दें। यह दवा जो है डॉक्टर के परामर्श द्वारा दिया जाता है, लेकिन यदि इस तरह का होता है तो आप इसे यूज कर सकते हैं। अब मैं लेकर आता हूं दूसरा दवा, वो है एमॉक्सिसिलिन क्लावोनेट। और एमॉक्सिसिलिन क्लावोनेट का कॉम्बिनेशन जो है एमॉक्सिसिलिन पोटेशियम क्लावोनेट, यह जो है एमॉक्सिसिलिन 625 और 500 mg में उपलब्ध है। तो दोस्तों इसका कॉम्बिनेशन है एमॉक्सिसिलिन पोटेशियम क्लावोनेट, और इसका ब्रांड नेम की बात करूं तो इसका ब्रांड नेम क्लेवम 625 और जो है मॉक्स 625 के नाम से उपलब्ध है मार्केट में। और यह जो है मेडिसिन कान के संक्रमण और इन्फेक्शन, गले में खराश और निमोनिया जैसे फेफड़ों में संक्रमण हो तो इस एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आप सर्जरी किए हुए हैं, आपकी जो है ऑपरेशन हो चुकी है और आप सर्जरी से गुजर रहे हैं, तो ऐसे में जख्म सूखने के लिए डॉक्टर के सलाह के अनुसार ये दवा आप ले सकते हैं। और यह दवा जो है इसकी डोज की मैं बात करूं तो इसकी डोज जो है 625 mg एडल्ट के लिए सुबह शाम खाने की ज़रूरत है। इससे आप जो है बहुत बेहतरीन तरीक़ा से अपने जख्म और अपने शरीर के इन्फेक्शन, स्किन रोग संबंधित भी आप इसे ठीक कर पाएंगे। और मैं दूसरा मैं लेकर आता हूं दोस्तों, वो है नॉर्फ्लॉक्स TZ। ये इसका कॉम्बिनेशन की मैं बात करूं तो इसका कॉम्बिनेशन जो है नॉर्फ्लॉक्स TZ जो है वो है नॉर्फ्लॉक्सासिन एंड टिनिडाजोल। इसका कॉम्बिनेशन मैं आपको बता दिया। और यह जो है मुख्यतः लैट्रिन होने पर या पेट खराब होने पर इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। इसका मुख्य लाभ जो है पेट खराब होने पर इसे इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही इसे इन्फेक्शन अधिक जो है पेट में होने के कारण से भी इसे दिया जा सकता है। जैसे पतला लैट्रिन और दस्त की समस्या से आप जूझ रहे हैं तो ऐसे मेडिसिन को डॉक्टर के दिशा निर्देश अनुसार या फार्मेसी के माध्यम से आप इस दवा का मेडिसिन को यूज कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसकी डोज की मैं बात करूं तो यह एडल्ट के लिए 3 टाइम दिया जाता है, जो कि सुबह, दोपहर और रात लेने की इसे ज़रूरत पड़ती है। और इससे जो है आप लैट्रिन की समस्या को आप ठीक भी कर पाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों नेक्स्ट है एजिथ्रोमाइसिन। ये आप एजिथ्रोमाइसिन 500 देख सकते हैं और 250। ये 500 है, 6 गोली जो है यह 250 mg है, और ये 3 गोली है ये 500 mg है। यदि एडल्ट के लिए इसे आप देते हैं तो ये गोली प्रत्येक दिन 1 गोली खाने की ज़रूरत है, और ये एडल्ट के लिए सुबह शाम दे सकते हैं। उसी का जो है हाफ पावर है। तो दोस्तों इसे मैं बताने जा रहा हूँ कि एजिकेम 250, इसका कॉम्बिनेशन एजिथ्रोमाइसिन जो है यह इसका कॉम्बिनेशन है। तो इसकी मनुकोली एजिथ्रोमाइसिन केमिकल मिला हुआ है। तो यह कौन सी रोग में इसे दिया जाता है, तो इसके बारे में मैं बात करूं तो यह मार्केट में सभी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाता है एजिथ्रोमाइसिन। यह जो है मुख्यतः लाभ इसके बारे में मैं बात करूं तो यह निमोनिया और फेफड़ों के संक्रमण के इलाज के लिए इसे उपयोग किया जाता है। जो कि खांसी से आप जूझ रहे हैं उसमें यह बहुत ही अच्छी एंटीबायोटिक है। जैसे आप देख सकते हैं कि इस तरह का कोई भी खांसी का सिरप आप इस्तेमाल करते हैं तो खांसी के सिरप का इस्तेमाल के बाद आप ऐसे मेडिसिन यदि आप यूज करते हैं एजिथ्रोमाइसिन का कॉम्बिनेशन, तो आपको किसी भी तरह का खांसी हो तो वह बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है और खांसी से आप छुटकारा भी पा लेंगे।
तो इसे एडल्ट के लिए मैं बता रहा हूँ कि 1 दिन लेने की ज़रूरत है, और ऐसी सिरप जो है फार्मेसी या डॉक्टर के माध्यम से आप इसे 3 टाइम ले सकते हैं एडल्ट के लिए, सुबह, दोपहर और रात लेने की ज़रूरत है। तो और इसके अलावे भी इस मेडिसिन का जो काम है वह जो है आपको चेस्ट इन्फेक्शन, फेफड़ों में इन्फेक्शन या गला का बैठना, गला से आवाज़ दब जाता है या गला से जो है आवाज़ जो है दब जाने के कारण से हम आवाज़ नहीं निकल पाती है, ठंडा के दौरान जो है किसी को ठंडा लग जाता है, इससे भी हमारी आवाज़ चेंज हो जाती है, और कान में संक्रमण, चेस्ट में इन्फेक्शन और फेफड़ों को रोग एवं गलों में सूजन, ब्रोंकाइटिस संबंधित इन्फेक्शन में भी इस मेडिसिन को यूज किया जाता है। तो आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही बेल आइकन का घंटी जरूर दबाएं। तो दोस्तों एक नेक्स्ट छूट गया था, वो है सिप्रोडेक। सिप्रोडेक कॉम्बिनेशन है, तो इसके बारे में मैं बात करता हूं दोस्तों। सिप्रोडेक 500, इसका कॉम्बिनेशन जो है आप देख पा रहे हैं, यह सिप्रोफ्लॉक्सासिन 500, यह एक कॉमन एंटीबायोटिक है जिसका कॉम्बिनेशन सिप्रोफ्लॉक्सासिन है ही। तो यह जो है संक्रमण, यूरिन इन्फेक्शन के इस्तेमाल किया जाता है, अर्थात जो है फर्स्ट एड के माध्यम से आपको बताऊं तो जैसे वायरल फीवर हो, यह बहुत अच्छी और सुरक्षित एंटीबायोटिक है। डॉक्टर या फार्मेसी के माध्यम से इसे एडल्ट के लिए सुबह शाम आप दे सकते हैं। जैसे आपकी बुखार की समस्या या वायरल फीवर जैसी समस्या से आप जूझ रहे हैं, तो जब भी आप पैरासीटामोल की दवाई लेते हैं उसके साथ इसे ऐड कर दिया जाता है, और इसे जो है नॉर्मल से एंटीबायोटिक के रूप में लिया जाता है। इससे जो है आप काफ़ी अच्छे फीलिंग महसूस करेंगे, और इस दवा के माध्यम से यूरिन इन्फेक्शन और अपने वायरल फीवर को आप बिल्कुल से ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक, फिर मिलते हैं। टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।